यह कहानी है अमर सिंह गढ़ नामक राज्य का, जहां का राजा वीरेंद्र देव अत्यंत अहंकारी थे। उनके लिए राज्य मर्यादा और युद्ध सब कुछ था, लेकिन उसकी एक ही संतान थी, राजकुमारी मृणालिनी। वह बहुत ही सुंदर थी, उसकी रूप में चांदनी जैसी थी और स्वभाव में शेरनी जैसी थी। महल में हर कोई उससे भय खाता था और उसकी आंखों में कोई झूठ नहीं बोल पाता था। एक दिन राजमहल के आंगन में नया सैनिक आया, नाम था अर्जुन। वह साधारण परिवार का था, पर उसकी आंखों में निडरता और स्वाभिमान झलकता था। जब पहली बार राजकुमारी ने उसे देखा तो उसके दिलों में प्यार उभरने लगा। धीरे धीरे अर्जुन का साहस और ईमानदारी राजकुमारी मृणालिनी के मन को भाने लगे। वे अक्सर महल के बगीचे में मिलते, कभी तीरंदाजी की शिक्षा के बहाने, कभी चंद्रमा को निहारते हुए, पर प्रेम छिप नहीं सकता था। एक दिन महल के जासूसों ने यह बात राजा तक पहुंचा दी। राजा वीरेंद्र देव सिंह क्रोध में अर्जुन को दरबार में बुलवाया। राजा क्रोध में बोले, एक सैनिक की इतनी औकात कि वह मेरी बेटी पर दृष्टि डालोगे? अर्जुन शांत स्वर में बोला, महाराज, प्रेम औकात नहीं देखता, वह तो दिलों से प्यार होता है। यह सुनते ही राजा ने क्रोध में आदेश दिया, अर्जुन को कल प्रातः युद्ध भूमि में अकेले भेजो, वह वहीं अपना अंत पाएगा। जब मृणालिनी को यह झांत हुआ तो उसने पिता से विनती की, पिताजी, यह अन्याय है, अर्जुन ने कोई अपराध नहीं किया। पर राजा ने उसकी एक भी बात न सुनी। प्यार ने मृणालिनी को बगावत करने पर मजबूर कर दिया। रात के अंधेरे में उसने राजकोष की चाबियां ली, घोड़ों को खोला और महल के प्रहरी सोने से पहले ही वह अर्जुन के साथ भाग निकली। सुबह जब राजा को समाचार मिला तो उनका क्रोध पर्वत की तरह फट पड़ा। उन्होंने सेना भेजी, उन्हें जीवित मत लाना। मृणालिनी और अर्जुन ने पहाड़ियों के बीच एक गुफा में शरण ली। कई दिन तक दोनों भागते रहे, लेकिन अंततः सैनिकों ने उन्हें घेर लिया। राजा स्वयं वहां पहुंचे, उन्होंने तीर उठाया, मृणालिनी लौट आओ। राजकुमारी ने दृढ़ स्वर में कहा, अब मैं लौटूंगी तो प्रेम का अपमान होगा और मैं प्रेम से बड़ी नहीं। इतना कहकर उसने अर्जुन का हाथ थामा और दोनों ने एक साथ नदी में छलांग लगा दी। राजा वीरेंद्र देव वहीं धराशायी होकर गिर पड़े। उस रात से अमर सिंहागढ़ में निरंतर बिजली गिरती रही, खेत जल उठे और महल के दीपक बुझ गए। लोग कहते हैं वह राजकुमारी का कहर था जिसने प्रेम को तोड़ा, उस पर राज्य का वैभव भी शाप बनकर टूटा।